किधर हो? किधर हो? तुम रो क्यों रहे हो? हमें मार डालेंगे, हम अपने आप ही मर जाएंगे। ठीक है, हम खुद ही मर जाएंगे। मुझे डर लग रहा है। जब ट्रेन आए तब हमें अपनी आंखें नहीं कान बंद करने चाहिए। अरे, वहाँ कोई रो रहा है। अरे वो कौन है? एक छोटा बच्चा। मुझे एक रस्सी दो, अगर यहाँ मिल जाए तो। दो दो, जल्दी करो। ये कई रस्सी। हाँ, अरे नहीं, चींटियाँ। अरे ये चींटियाँ बुरी तरह से बच्चे को काट रही हैं। अरे रे रे रे, जल्दी पहुंचो, जल्दी पहुंचो। अरे वो रो रहा है, जल्दी पहुंचो। अरे खून। डॉक्टर साहब, इसे जल्दी देख लीजिए। कौन हो तुम सब? और ये बच्चा कौन है? हमारा भाई है सर। क्या हुआ इसे? चींटियों ने इसे काट लिया सर। नर्स, बच्चे को ले आओ। सर, राम ने उस गुंडे को छुरा घोंपा। रामा, क्या है ये सब? आज से भाई पढ़ाई करेंगे और मैं काम करूंगा। इस उम्र में काम? आज से भाई पढ़ाई करेंगे और मैं काम करूंगा। ऐसा नहीं होता रामा। आज से मेरे भाई पढ़ाई करेंगे और मैं काम करूंगा। आपके लिए बच्चे कौन है? कल तक तो ऐसा बना थे, लेकिन आज से ये पांचों अब मेरे ही बच्चे हैं। अब ये चारों पढ़ाई करेंगे। के सुब्रमण्यम, के का मतलब?